गुड मॉर्निंग। आज नया दिन है और हम लोग आज आए हैं विजिट में एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट म्यूजियम, जो कि बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कांके में। तो आइए हम अब देखेंगे बहुत सारे मशीनरीज के बारे में, मशीनरीज के बारे में जो झारखंड के लैंड एरिया में यूज होता है। तो हमारे साथ इंजीनियर डॉक्टर रोशन पदगड़ा है, वो आज हमें मशीन्स के बारे में बताएंगे। क्या? तो डॉक्टर रोशन, कौन सा आज मशीन के बारे में आप बताने वाले हैं? अच्छा, आज हम आप लोगों को ये लेग सेलर के बारे में बताने जा रहे हैं। अच्छा, लेग सेलर ये हैंडल है और इसमें ये मैकेनिज्म दिया हुआ है। तो लेग ला के डंडा को छोटा छोटा पीस में काटना पड़ेगा। इतना काटने के बाद आपको यहाँ ये एडजस्ट करना पड़ेगा। अगर आपका डंडा मोटा है तो इसको एडजस्टिंग लेवर ये है, इससे एडजस्ट करके आप फैला सकते हैं और इसको आप इससे सटा भी सकते हैं जी। तो अगर छोटा रहेगा तो उसके बाद डंडा पकड़ के आपको इसमें लगा के रखना पड़ेगा इस तरह से। मतलब जो स्टिक जिसमें लॉक लगा हुआ है ना। तो स्टिक उसके बाद पूरा अगर खत्म हो जाता है तो स्टिक आप फेंकते जाइए और उसका जो लॉक बचा हुआ रहेगा वो गिरेगा नीचे। नीचे गिर जाए। और इसके बाद ये है आपका पोटैटो डिगर है। इसके द्वारा आप आलू को तोड़ने का काम किया जा सकता है। उसके बाद ये है मार्कर। इससे आप कोई भी खेत में हम मार्क कर सकते हैं जहाँ जहाँ आपको सीड, जहाँ पर सीड बेड तैयार करना है। तो सीड लगाती है। इस प्रकार से आप चलाना पड़ेगा। तो जहाँ जहाँ मार्क होगा वहाँ पर आप सीड लगा देंगे। ये तो आप जानते ही होंगे। नहीं जानते, बता दीजिए। कैसे नहीं जानते हैं? कैसे बोलेगा? कोनोमीटर से क्या काम होता है? वीडिंग करने के लिए, घास पकाने के लिए कोई भी खेत में। ये जैसे धान का खेत हुआ है, इसमें इसका काम भी वही है, वीडिंग करने का काम। ये जापानीज पैडी भी देता है ना। और ये है ऑनियन, गार्लिक। इससे हम लोग लहसुन लगा सकते हैं। लहसुन लगा सकते हैं। इससे आप लहसुन लगा सकते हैं। और ये है सीडी। मतलब लहसुन का यहाँ पे गच्छी को रखना है ना। नहीं, ये तोड़ के अच्छा, बीज को इसमें डाल दिया जाता है। और जब इसको एक ही जगह पे मूव करते हैं और एक कैप यहाँ से एक ठंड निकालते हुए जाते हुए जाता है। ये धान रोकने वाला मशीन है। हाथ से चलाते हैं इसको, मैन्युअली चलाते हैं। राइस प्लांटर। राइस प्लांटर। इससे आप धान को कतारों में रोक सकते हैं। ये तो ये पडलर, मिट्टी को मिक्स करने के लिए। ये बैल द्वारा, अच्छा, इससे कद्दू मिक्स होते जाता है, कद्दू हो जाता है पूरा। और ये तो सीड ड्रिल रहेगा, 0 सीड ड्रिल है, सीड कंपैक्टर ड्रिल है। इसका कितना दाम हो जाएगा? इसका दाम आपका लगभग 75,000। अगर मान लीजिए किसान अगर लेना चाहें तो उन्हें कोई सब्सिडी मिलेगी? क्यों नहीं मिलेगी? मिलती है। ऐसा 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 कोई आप लोगों को ब्लॉक जाना पड़ेगा। ऐसा कोई प्रावधान है झारखंड सरकार की तरफ से? हाँ बिल्कुल प्रावधान है सर जी। चलिए। तो उसके लिए आपको ब्लॉक जाना पड़ेगा। के एग्रीकल्चर ऑफिसर से आप कांटेक्ट कीजिए। तो इसका फंक्शन है, इसमें आप खाद लगाइए, इसमें आप सीड लगाइए।
एक ब्लॉक खाद का हाँ, है एक ब्लॉक है। और एक सीड्स का है। बिल्कुल, हाँ। बहुत ही बढ़िया। तो इसमें क्या होता है, आप एक साथ लाइन लाइन रो टू रो, इसमें डिस्टेंस मेंटेन रहता है कोई भी क्रॉप का, और प्लांट टू प्लांट का भी। और यहाँ पर कुछ मेजरमेंट वाला दिख रहा है, ये किस चीज के लिए होता है? ये है, इससे आपको पता चल जाता है कि कैलिब्रेशन। हम्म। तो अगर कैलिब्रेट करने के लिए, और ये क्या बनाएंगे, मतलब जैसे आपको 5 किलो चाहिए या 6 किलो चाहिए, तो यहाँ पे मेजरमेंट दिया हुआ है। इस पॉइंट पर अगर आप आइएगा तो 5 किलो, इस पॉइंट पर आइएगा 6 किलो, उस टाइप का मेजर दिया हुआ है, मतलब अच्छा। मेजरमेंट किया हुआ है। तो इससे एडजस्ट करते हैं, एडजस्ट लीवर बोलते हैं। हम्म। तो ये जो दिख रहा है, ये ब्लूटूथ रोलर है, इसको आप इधर खिसकाइएगा तो ये उधर घुस जाएगा। तो मतलब जितना कम इधर निकलेगा उतना ही कम सीड। अगर ये उधर जाएगा, मतलब ये फ्लूटर रोलर, तो सीड ज़्यादा गिरेगा। बहुत ही बढ़िया। अच्छा, और क्या? वाहेगुरु तेरा शुक्र है। ये है आपका रोटावेटर। इसका फंक्शन बताइए। रोटावेटर मतलब ये रोटावेटर मिट्टी को काटते जाता है, और ये मिक्स भी करता है और प्लेन भी करते जाता है, मतलब लेबलिंग में काम करता है, तीनों काम एक साथ हो जाता है। अच्छा। और ये झारखंड के लिए बहुत ही बढ़िया चीज है। ये भी क्योंकि सब्सिडी झारखंड की में- मिट्टी हाँ, बहुत ही रुखी और हाँ, ये भी सब्सिडी में मिल जाती है। तो अगर किसान लोग जो इंटरेस्ट है, अगर आप लोग इंटरेस्ट है तो आप लोग ले सकते हैं। जरूर। अच्छा, और आप किसके बारे में जानना चाहते हैं? ये रिपर। रिपर के बारे में बताइए। हाँ, ये है रिपर। इससे आप गेहूं या धान हुआ, कुछ भी, कोई भी फसल को आप काट सकते हैं। एक दिन में आप 4 से 5 एकड़ आराम से काट सकते हैं, और इसका मूल्य लगभग 65,000 रुपया है। बहुत बहुत ही किफायत है। किफायत तो है, लेकिन आप देख रहे हैं ना कितना, एक दिन में आप 4 से 5 एकड़ काट सकते हैं, मतलब आप प्रॉफिट भी तो है। अगर हाथ से काटिएगा तो वही आपका 1 महीना, 15 दिन, 10 दिन लग जाएगा। और क्या के बारे में जानना चाहते हैं आप? उधर है कुछ और मशीन। ये क्या है बताइए। ये है राइस ट्रांसप्लांटर। ये इंजन वाला है। और क्या मैकेनिज्म बताइए इसका, कैसे काम करता है? इसका मैकेनिज्म, इसके लिए आपको सीड नर्सरी तैयार करना पड़ेगा पहले। उसके बाद नर्सरी भी थोड़ा मतलब क्या बोले, जैसे गांव तरफ में तैयार किया जाता है वैसे नहीं, इसके लिए अलग तरह का तैयार किया जाता है। किस टाइप का? उसमें आपका बेड टाइप, मैट टाइप।